क्या आप जानते हैं कि सबसे बुद्धिमान पक्षी कौन है? 5 पक्षियों को सबसे बुद्धिमान माना जाता है। तोता, मैना, बाज, कबूतर और कौआ। तोता और मैना को कुछ ही दिनों में मनुष्यों की भाषा सिखाई जा सकती है, जबकि प्राचीन काल में और कबूतरों से संदेश को एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचाने का काम लिया जाता था। वैसे सबसे बुद्धिमान पक्षी कौआ है। दूसरी ओर फिलीपींस में पाए जाने वाले बोया पक्षी अपने घोंसले के चारों ओर प्रकाश के लिए जुगनुओं को भरकर लटका देते हैं। ऐसा कार्य कोई बुद्धिमान पक्षी ही कर सकता है। उल्लेखनीय है कि प्रड्यूल नाम का भूरे रंग का नर तोता जो अफ्रीका में पाया जाता है, वह सबसे बातूनी तोता है।